joining us here, Mr. Vijayan, Lakshman sir, Sarah and Vicky. और ये ढेर सारा प्यार हमारी मूवी को मिल रहा है, हमारी फिल्म को मिल रहा है, हमारी ऑडियंसेस की तरफ से. वुड यू लाइक टू से समथिंग एंड ऑल्सो टू द अमेजिंग रिस्पॉन्स एंड द सपोर्ट दैट वी बीन गेटिंग फ्रॉम ऑल ऑफ आवर मीडिया मेंबर्स एज वेल. प्लीज से अ फ्यू वर्ड्स. गुड आफ्टरनून लेडीज एंड जेंटलमैन. इट्स अ वेरी गुड आफ्टरनून फॉर अस. You know, Madhok has been built with small town stories, middle class stories, and there was this whole theory going out like that the audience doesn't want to watch films like this. So you know, films like Hindi medium Bala, Luka Chupi would not be as relevant in theaters. So I'm just personally very, very grateful because we can make films like this thanks to y'all. And a big shout out to all of y'all because you've taken this really beautiful middle class couple, Soumya and Kapil, and made the audience feel connected to them, and that's why we've done so well. So I thought the best thing is to celebrate the film with you. But what I'd like to, who I'd like to speak about today is Lakshman Uttekar. How do I start? So his reference of his stories is life, not films, and I think he's on a hat trick. This is his third hit, which is fantastic. And he is as simple and more connected to India than most people in Bombay. And I just feel I want to thank him because this is his third film with us, his third hit film with us. And I just want to tell him that I'm really grateful he's part of our family. And he's given this really special film. My entire family, I used to live with 25 people. I saw the film with all of them. And it was amazing. It kind of reminds each one of them of moments you've had, and that moments he's built. So his everything you see in his film is somewhere from a window in his life, and he's like one of us in the life he's lived. So thank you very much, Lakshman. Thank you, Vicky. Like I told you, Vicky is one of, I always tell him he's one of the best actors I've worked with. We all know that, but he's an amazing human being and he's a team player, and I think he looks at every scene like it's important. He's not trying to be the best. He's trying to make the scene the best. And there are very few actors like you who do that. So thank you, Vicky. And this is our first with you. My little godchild, Sarah. We all know, like, in her Darshako style, she's quite funny. But I feel so proud that so many people have called and told me that you have such great comic timing. And also, the fact that you can be quite a strict wife. Thank you very much. And it's, you know, I've had a beautiful journey with your father, and we've done some really good films together, and I'm very, very happy that the legacy continues. So thank you. I want to give a big shout out to my entire Madhok team. There's Sharda and Pooja, who've actually made this film. You know, she found the story, and Pooja ran the film, and she's been with me for 20 years. She's been with me from college, and this victory is as much hers as mine. I'd like to thank my marketing team, Nikita, Sonali, Priyanka. The way they've positioned this film and made it our story, kudos to them. And, you know, they want to thank the photographers because y'all have put such beautiful pictures of Soumya and Kapil that people have wanted to watch the film. And thank you very much for that. Who else am I forgetting? Sachin Jigar and Amitabh, without which this album would not be what it is. If you have music like that, toh aur kya chahiye? And the entire crew, I have never thanked so many people in my life, but I'm just very, very grateful that Madhok can continue and make stories like this. So eternally grateful, and thank you very much. First of all, thank you so much. आप लोग यहाँ पे आए और हमें इतना प्यार दिया, तो सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, क्योंकि आपने भी कहीं ना कहीं इस फिल्म को बहुत ही अच्छी नज़र से देखा है, ज़रा हटके देखा है, और तो वो दिख रहा है सब जगह पे. थैंक यू टू विकी एंड सारा फॉर एक्चुअली पुटिंग सोल इन सौम्या एंड कपिल. मतलब उनको जिंदा किया आपने स्क्रीन पे, और वो दिख रहा है. आप दोनों की जो केमिस्ट्री है, आप दोनों की जो स्माइल है एक दूसरे के लिए, या गुस्सा एक दूसरे के लिए, वैसे लगता है कि मिडिल क्लास के हस्बैंड वाइफ झगड़ रहे हैं या प्यार कर रहे हैं, और वही वजह है कि इस फिल्म पे सब लोग बिलीव कर रहे हैं. बड़ा थैंक्स करना चाहूँगा दिनू सर को एक्चुअली, क्योंकि 15 दिन पहले मुझे फ़ोन आया था कि सर कॉपी रेडी हो जाएगी. मैंने कहा हो जाएगी, कितने दिन में? मैंने कहा 10 दिन में. 8 दिन में हो जाएगी?
वो भी हो जाएगा एंड 15 दिन में फिल्म को रिलीज करना, मतलब क्या था मुझे समझ में नहीं आया। फिल्म अच्छी बना सकते हैं, मैं बना लेता हूँ वैसे बट उस अच्छी फिल्म को उसका जो ऑडियंस है उन तक अच्छे से पहुंचाना एक टास्क है, जहाँ पे इंटायर इंडस्ट्री सोच रही थी अरे कौन सा 15 दिन में क्या होगा, अरे वो तो डेट मिल गया इसलिए कर रही, अरे ऐसा कौन सा होता है, ऐसा कौन सा होता, सबके मुँह चुप हो गए। एंड सीरियसली थैंक यू सर फॉर दिस, बिकॉज आपने थिएटर्स के दरवाजे खुले कर दिए ऑडियंस के लिए। जहाँ पर लोग समझते थे कि सिर्फ बड़ा कैनवास चलेगा, ग्रैंड फिल्म चलेगी, वहाँ पे अच्छा कंटेंट भी थिएटर में चल सकता है, ये आपने प्रूव कर दिया। एंड सीरियसली इट्स अ बिग चेंज इन द इंडस्ट्री, मतलब आज भी सारे चुप है क्योंकि किसी को पता नहीं हो क्या रहा है। बोल रहे वन पे वन फ्री दिया इसलिए चल रही, अरे भाई अगर सड़े हुए टमाटे आप बेचो और बोलो 1 किलो पे 0.5 किलो फ्री है, कुत्ता लेगा क्या? नो सीरियसली सीरियसली नहीं लेगा। जब माल अच्छा हो तो फ्री नहीं भी दोगे तो भी लोग लेंगे, है ना। अच्छा पानी पीने के लिए लोग कुएं के पास आते हैं, लेकिन पानी में गंध हो तो कौन पिएगा। तो हमने फिल्म अच्छी बनाई और जिस तरह से दिनू सर ने इस फिल्म के लिए दरवाजे ओपन किए, जिस दौर में हम लोग चल रहे थे, जो थिएटर्स की हालत थी, उस हालत को उन्होंने चेंज कर दिया। एंड सीरियसली सर, एक अच्छी फिल्म बनाना अलग बात है, बट एज अ प्रोड्यूसर उस अच्छी फिल्म को उसका जो हकदार ऑडियंस है उनके तक पहुंचाना अलग बात है। एंड थैंक यू सो मच फॉर दिस, नोबडी एल्स कैन डू इट इन द इंडस्ट्री, सीरियसली सीरियसली। एंड एंटायर मार्केटिंग टीम शारदा, एवरीवन, मतलब 15 दिन डे नाइट आप लोगों ने जो काम किया है, मुझे तो कोई पोस्ट भेजता था तो मैं इंस्टा पे डालता नहीं था, इतना लेजी हूँ। वो सोनाली पीछे पड़ती थी, पोस्ट नहीं डाला, मैं डाल दूंगा। लेकिन आप लोग का डे नाइट के जो एफर्ट्स है, और सौम्या कपिल आप लोग जहाँ जहाँ जाके पानीपुरी क्या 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 खा रहे थे भाई साहब कमाल, मतलब सीरियसली सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, थैंक यू सो मच। मुझे तो अच्छा ही लग रहा है, थैंक यू। सॉरी, ओ हाँ, माथा बहुत बहुत जगह। ऑनेस्टली मुझे पता नहीं है मैं कहाँ से शुरू करूँ। दीनू सर का फोन जब मुझे आया था तो मैं केदारनाथ में थी अपने दोस्तों के साथ और छुट्टी मना रही थी, और तब उन्होंने मुझे कहा कि कंग्रेचुलेशंस, तुम्हारी पिक्चर में बड़े पर्दे पर ला रहा हूँ। और मुझे सच में ऐसे लगा कि मेरी डेब्यू फिर से होने वाली है, क्योंकि इतने सालों बाद बड़े पर्दे पर अपने आप को देखना, ऐसा लगा कि जेन्युइनली एक सपना जैसा हो गया था। मैं बहुत बार पैंडेमिक के दौरान, पैंडेमिक के बाद सोचती भी थी क्या वो दिन वापस आएगा जब मैं बड़े पर्दे पर अपने आप को देखूंगी। इंट्रोड्यूसिंग सारा अली खान तो याद है, लेकिन स्टारिंग सारा अली खान, फीचरिंग सारा, ये क्या मतलब, वाज आई इमेजिनिंग इट और विल इट एवर really happen again? और I really believe in signs, I believe in positivity. और इतनी अजीब बात है, मेरी पहली फिल्म केदारनाथ थी, मैं केदारनाथ में थी और दीनू सर का फ़ोन आया मुझे कि ये फिल्म मैं बड़े पर्दे पर ला रहा हूँ। एंड आई एम जस्ट सो थैंकफुल, सो ग्रेटफुल टू हिम फॉर गिविंग मी दिस। ऑनेस्टली आई थिंक इट्स अ डेब्यू अगैन बिकॉज इट्स बिन हाफ अ डेकेड ऑलमोस्ट। I shouldn't age myself like this. Anyway, it's been a while, and really, thank you very, very much, sir. Thank you so much. Thank you to the media, thank you to the audiences for accepting what we've given you. Thank you so much, Lakshman sir, for giving me Soumya. Thank you so much for making me understand where she comes from. Thank you so much for fighting with me for wearing bindis, because you are right, I look better when I wear the bindi that I didn't want to wear. Thank you for just everything. Really, truly, thank you. And thank you, Kapil, for making Soumya come to life. And thank you, Vicky, for calming Sara down. You have just been the most superb partner in this entire journey. I think that it's been just outstanding to be with you, to work with you. And I don't want to talk about how talented you are, because everybody knows that, but you are so humble, so gracious, and so giving. From nahi sach mein yaar, matlab sahi bol rahi hu yaar, teri coffee se lekar tere acting tak sab share karte ho, which is I think great.
So thank you very, very much. And again, thank you to the marketing team. Thank you to everyone. But mainly and mostly, thank you to the audiences. Thank you so much for accepting our film. मैं तो कभी नहीं मानती थी कि सिर्फ बड़ी फिल्में चलती हैं. मुझे हमेशा से यही लगा था कि सच्ची फिल्में चलती हैं. तो थैंक यू कि आप लोगों ने हम लोगों में अपने आप के अंदर जो विश्वास है वो वापस जगाया. उसके लिए बस थैंक यू वेरी मच. यार ये तीन लंबे लंबे स्पीचेस के बाद मुझे बड़ा प्रेशर फील हो रहा है कि मुझे कुछ बहुत डीप कुछ बोलना है. पर सच में बस हमारा यहाँ पे आज ये आपसे मिलने का और आपके ज़रिए लोगों से मिलने का इंटेंशन यही था कि कहीं ना कहीं हमारी फिल्म की जर्नी जो ऑडियंस के साथ शुरू हुई थी वो इसी जगह पे शुरू हुई थी जहाँ पे हमने ट्रेलर दिखाया था और तब भी आप शामिल थे. और आज जब वी आर स्टैंडिंग हेयर और यहाँ कन्फेटियाँ फट रही हैं और हम मुस्कुरा रहे हैं और थैंक यू बोल रहे हैं आज के टाइम पे कि एक पिक्चर सिनेमाघर में चली है और एक ऐसी पिक्चर सिनेमाघर में चली है जो जब ट्रेलर आया था तो लोग कह रहे थे अरे ये तो प्राइम एग्जांपल है, ये तो ओटीटी पे आनी चाहिए थी. तो वो अब सिनेमाघर में चल रही है तो उसका हम थैंक यू करने के लिए आज यहाँ साथ में आए हैं. तो मुझे बस लग रहा है कि इसमें हमसे ज़्यादा ऑडियंस की जीत हुई है और ऑडियंस हैज़ ट्रूली शोन दैट उनका पावर उन्हीं का पावर है. एंड यू नो लाइक आई थिंक अमंगस्ट ऑल ऑफ अस द मोस्ट कॉन्फिडेंट वॉज लक्ष्मण सर ऑलवेज बिकॉज ही केप्ट सेइंग सर मुझे कुछ टेंशन नहीं है, मुझे पता है ये लोगों तक फिल्म कहाँ नहीं पहुँचेगी. ये हर इंसान इस देश